अगर आप खुली आंखों से किसी भी व्यक्ति को याद कर सकते हैं, उसी की यादों में खो सकते हैं, तो क्या परमात्मा को खुली आंखों से याद नहीं कर सकते? बेशक कर सकते हैं। वही तो स्नेह की याद है। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आपण समस्त को मो तरफ नमस्कार। आशा करुँची आपण मैंने समस्ते भलरे थे। मु भी भलरे अच्छी। चलते वीडियो स्टार्ट करवा। किंतु वीडियो स्टार्ट करने पूर्व आपण मान भर कहीं जदि आज मो चैनल नुआ था प्लीज प्रथम चैनल सब्सक्राइब कर दिंतु। पाखर बेल आइकन को क्लिक करूँ, जहाँफल मो नुआ नुआ वीडियो नोटिफिकेशन आपण मान पाखे खूब शीघ्र पहुँची आपण मैंने मत सपोर्ट करें आगे को जीवाई। चलतु वीडियो स्टार्ट करवा। आज आम वीडियो रही आपण मानक काश कफ जनित समस्या थाए ताहले आपण माने केमती घरोई उपाय द्वारा ताको क्लियर करि परिबे। चलंतु वीडियो आरंभ करबा, जानिबा कौन से घरोई उपाय और केमिति व्यवहार करबा, कौन कले हमरो काश कफटी दूरे जीवो। ताले चलो सेथि पई हमकु प्रथमे दरकार तेजपत्र। आपण माने मने रखिथिबे जेमिति फ्रेश तेजपत्र नेबे, जोटा कि अधिका दिन जदि घरे रही थाए सेटा नेबेनी, फ्रेश नबा पई चेष्टा करिवे। एबे आमे तेजपत्र टी को भल भाव रे धोई दबा, तापरे ताकू छोट छोट पीस आकार रे करि नबा। आपण माने संगे संगे पकेइबे, संगे संगे ताकू बाहर कर नेबे। बेसी समय भिजेई की ताकू छाड़ीबेनी। आमे खाली टिके डस्ट लागिथिबो, सेति पई ताकू टिके परिष्कार करबा कथा। आपण माने कैंची साहाय्य रे एमती छोट छोट पीस आकार करने, ना आपण को जो थे सुविधा से करने छोट छोट पीस। एमती आमे छोट अदा खंडटी को भी भल भाव में धोई छोट छोट पीस आकार करने। आम अदा भी छोट छोट पीस आकार करने। आपण मैंने मन रखिथे मु 6टी तेजपत्र नहीं आउ 1 इंच अदा नहीं। एबे आमे गैस ऑन करबा, पैन बसै 2 ग्लास भली आपण माने पानी दे। पानी को एबे फुटिबा पई छाड़ीबा। पानी टी हमर फुटिबा भितरे आमे चलंतु अदा को टिके छेची नबा। एबे हमर पानी टी भलो भाव रे फुटिलानी। एबे आमे एथिरे हमर जो अदा छेची के रखिचु सेटा को दबा। एबकु एबे किछि समय फुटिबा पई छाड़ीबा। एबे हमर किछि समय हेई गलानी, अदाटा भी भलो भाव रे फुटी गलानी। एबे आमे एथिरे हमर तेजपत्र जो छोट छोट पीस करके रखिचु सेटा को एथिरे दबा देई एकु बेबे आमे 5 मिनिट पर्यंत छाड़ीबा। ये टिके भलो भाव रे फुटिबा पर्यंत। एबे हमर किछि समय हेई गलानी। एबे आमे एथिरे गोटे दालचीनी दबा, तापरे आमे एथिरे लवंग 3टी दबा देई एकु एबे भलो भाव रे फुटिबा पई छाड़ीबा। जेमिति हमर 2 ग्लास पानी 1 ग्लास हेबा पर्यंत अपेक्षा करिबा आ एकु फुटिबा पई भलो भाव रे छाड़ीबा। गैस टी हमर लो मीडियम फ्लेम रे रखिबा। एकु एबे आमे हाफ कवर करिनबा। एबे हमर 5 रु 7 मिनिट हेई गलानी। एबे आमे कवर खोली के देखिबा, जोटा कि आपण माने देखंतु यार कलर भी चेंज हेई गलानी, आर परिमाण भी कमी गलानी, जोटा कि 2 ग्लास रो 1 ग्लास हेई गलानी। एबे आमे गैस ऑफ कर दबा। एकु एबे छाणी नबा। ये एबे हमरो रेडी हेई गला पीबा पई। ताले चलंतु जानिबा एकु आमे केते बेले पीबा आ केमिति पीबा। एकु एबे आपण माने 3 दिन पर्यंत फ्रिज रे रखी पी पारिबे। ताले चलंतु जानिबा केमती पीबे। आपण जदी एकु आपणकर पिलांकु दउचंती, जोटा कि पिलांकर बयस जदी 2 वर्ष अछि, ताले आपण माने मने रखिथिबे एथरु 1 चामच देबे। देई सारी एथिरे किछि उषुम पानी मिसेइबे। उषुम पानी मिसेई सारी आपण माने यादर महू मिसेई आपणकर पिलांकु देबे। जदि आपणकर पिलार बयस 2 वर्ष रु अधिक, जोटा कि 10 वर्ष जदि थाए, ताहले आपण माने मने रखिथिबे एथिरु 2 चामच देबे। देई जेमती आपण माने उषुम पानी देबे, देकी तापर महू देकी पिलांकु देबे। जदि आपण निजे पिउचंती ताहले आपण माने एथिरु 4 चामच देबे। 4 चामच नहले 5 चामच देबे। देकी सेमती आपण माने उषुम पानी देबे। तापरे सेथिरे
लेंबूर किछि बुंदा एथिरे ऐड करिवे। हमर एटा बड़ पिला मानक पई बना होची जोटा कि आम मानक पई 10 वर्ष अधिक बयसर पिला माने जोटा कि पीबा पई आपण माने एथिरे हमर तो गोटे चामच पड़ीथिला आमे एबे एथिरे आउ 4 चामच ऐड करबा। तापरे एथिरे हमर लेंबू पड़िला। लेंबू परे आपण माने एथिरे महू देई परिबे। महू किछि देई ताकू मिसेई पी परिबे। किंतु जदि आपण माने धर डायबिटीज पेशेंट अछंती ताहले आपण माने एथिरे महू ऐड करिवेनी। एथिरे मने रखथिबे सैंधव्य लवण गोटे चिमुटा ऐड करबे करी आपण माने एटा को पीबे। आपण माने मने रखिथिबे जदि आपण माने एथिरे महू देउ नाहंती ताहले एथिरे सैंधव्य लवण गोटे चिमुटा मिसेई पी परिबे। किंतु हमर जोटा कि नॉर्मल लूण किंबा आपनकर कला लूण पकेबे नाही। एथिरे केवल सैंधव्य लवण मिसेई पी परिबे। आ जदि आपण महू पकेई पीवा पई पसंद करंती ताहले लूण दबा आवश्यक नाही। एई दुईटा भितरु गोटे देबे। मने रखथिबे लूण नचेत जोटा कि सैंधव्य लवण नहेले महू दुईटा भितर गोटे देई आपण माने पी परिबे। आपण माने मने रखिथिबे एकु फ्रिज रे रखी 3 दिन पर्यंत पी परिबे। ये मु 3 दिन पई बनेइची। आपण माने एमती 3 दिन पई बनै नेबे। 3 दिन भितर देखिबे आपणकर काश कफ सबु किछि प्रॉब्लम चली जाइथिबो। एकु एबे आपण माने फ्रिज रे रखी नेबे। जेते बेले पीबे आपण माने सेते बेले किछि गरम पानी करी नेबे। गरम पानी करी एथिरु किछि चामच नेई आपण मनको जेमती मु बतेइली सेमती आपण माने पीबे। देखिबे आपणकर सबु किछि प्रॉब्लम जोटा कि तंटीर हमर तंटी बथा हो किंबा काश हो कफ हो एमती कि सबु प्रॉब्लम चली जिवो। आपण माने बहुत एंटीबायोटिक आनी खाउचंती। बहुत प्रकार मेडिसिन काश पई किंबा कफ पई आपण माने खाउचंती। आपण माने थरे घरोई उपचार करी देखंतु सियोर आपण माने सक्सेस पाइबे। किंतु आपण माने डायरेक्ट एकु पीबे नाही। एथिरे मने रखिथिबे पानी मिसेई की पीबे जोटा कि आपणकर गरम पानी सहित। किंतु आपण एहाकू सकाळे खाली पेटरे पीबे। पीले बहुत सुंदर काम देबो। आ जदि आपनको अधिक काश होउथाय किंबा अधिक कफ जमी थाए ताहले आपण माने एकु 2 थर पीबे जोटा कि सकाळे खाली पेटरे पीबे। ता सहित राती रे सोइबा को जिबा पूर्वरु आपण माने पी के सोइबे। देखिबे आपणकर जो सोइला टाइम रे काश बहुत हुए से प्रॉब्लम टी भी चली जिवो। आशा करूची आपण मानको ए उपायटी भल लागिथिबो। आपण माने निहाती घरे बनांतु। जदि आपण मानकर ए काश कफ प्रॉब्लम अछि ताहले निहाती को बनांतु। छोट पिला को दियंतु कोनोसी असुविधा हबार नाही। आपण मान तो परिमाणटा बतई देली। छोट पिला को केमती देबे बड़ लोक को केमती देबे 10 वर्ष रो अधिका पिला को केमती देबे सेमती उपाय रे आपण माने दियंतु। देखिबे 2 थर मात्र पियंतु। पीला परे आपनकर काश कफ प्रॉब्लम पूरा पूरी चली जिवो। आपण मान तो बहुत मेडिसिन किनी की खाउचंती जोटा कि हमर एलोपैथी मेडिसिन हम देह पई बहुत खराब। आपण माने समस्त जानि चंती जोटा कि हमर एंटीबायोटिक तो बहुत खराब। सेति पई थरे घरोई उपचार करी देखंतु आ आपनकर काश कफ को दूर करंतु। मु ताले रहूची पुणी देखाबो नेक्स्ट वीडियो रे। किंतु आपण माने प्लीज लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिया पई भूलिबेनी। मते ताले विदाई दियंतु।